अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ तमाम मेरे दोस्त, मेरे बहन, मेरे भाई, मेरे भांजे, मेरे भतीजे खैरियत से होंगे। तो गाइस आज हमारी छोटी सी एक पार्टी है पड़ी, वो एक सरप्राइज़ है, वो मैं आपको नहीं बताने वाला। तो इसी के साथ मैं ब्लॉग को यहीं स्टार्ट करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू ब्लॉग। तो मैंने अपने कपड़े वगैरह प्रेस कर लिए हैं। ये देखें, ये मेरी शर्ट पड़ी है और ये मेरी पड़ी है पैंट। ये सकलैन अभी खाना वगैरह खा रहा है। सकलैन अब आपकी तबीयत ठीक हो गई है हैं? ये देखिए, रात को सकलैन को और ड्रिप भी लगवाई थी, बनोला भी लगवा ली, और सकलैन की अभी तबीयत यानी कि अभी काफ़ी बेहतर तो हो गई है, अभी बिल्कुल सही नहीं हुई। आप सब ने दुआ भी करनी है कि सकलैन की तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाए। तो गाइस सकलैन की तबीयत जैसे कि आपको पता है तबीयत इसकी ख़राब है, तो हमने अभी चीज़ ली है और हम चीज़ बांट रहे। सकलैन चीज़ दो, सबको दो चीज़। ये बच्चे चीज़ लेने के लिए आए हैं और ये बच्चे भी आ रहे हैं सारे। आ जाओ, जल्दी से आ जाओ। उस्मान आप भी आ जाओ। हाँ दे दो। चलो चलो शाबाश। बहन का भी दे दो यार, जल्दी करो ना। ओए चलो भागो। उस्मान खड़ा हो यार 2 मिनट, तू भी लेता जा। दे दो सलमान, जल्दी दे दो यार, इसकी बहन का मेरी आईडी का नाम। तो गाइस सकलैन ने चीज़ वगैरह भी बांट लिया और अब मैं यानी कि दोपहर भी हो गया, खाने का टाइम हो गया है, तो मैं भी खाना लगा हूँ। ये आ गया ये पराठा और ये आ गया थोड़ा सा सालन। तो फटाफट से खाना खाते हैं। नाइस। तो जी जब से मैंने खाना वगैरह खा लिया था, खाना वगैरह खा के तब से लेके अब तक हम अपने लोकेशन में मौजूद थे। तो ना हमने जो सामान वगैरह बनाया, मैं आपको उसका विजिट करवाता हूँ। ये देखें, ये हमने बनाया है, क्या है भाई, ये टिक्का है ना? हाँ ये भैया टिक्के बनाए हैं और ये सारा सामान वगैरह पड़ा। मैं आपको ऊपर चल के सारी चीज़ें दिखा, तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो हमारे सर है ना, ये इस टाइम गाने वगैरह लगा रहे हैं। ये देखें, काम फिर नहीं काम नहीं रहे। ये देखें, ये आपको मैं और चीज़ भी दिखाता हूँ। ये जो लगी हुई है, इससे हम आग लगाएंगे और ये घूमती घूमती सीधा यहाँ पे आएगी और ये हम यहाँ पे बैठेंगे। सर लगा देना जल्दी जल्दी आग जलाने लगे, आपको दिखाते। हाँ तो और क्या यार, गाने बंद कर दो यार। कजाल गाने थोड़ी सी आवाज धीमी कर दो, गाने की आवाज धीमी कर दो यार। चला लो सर जी अब। सर जी उसको भी लगाना पड़ेगा ना, उसको भी लगाए ना सर जी। सर जी ये तो आप सर जी मजे आ रहे हैं आपको। तो गाइस ये देख सकते हैं, ये जो हमारे भाई बैठे हैं ना, ये अब इसको आग लगाने लगे हैं। दिखाओ यार, ये आ गई माचिस। भाई लगाओ यार इसे जल्दी जल्दी आग। ये जाएगी ये सीधा यहाँ से वहां तक, इस पे जाकर लगेगी। लाइट बंद कर दो यार, हैदर लाइट बंद कर दो यार। चलो जी, नहीं ये लाइट जलेगी, ये जलेगी भाई। जलाओ यार जल्दी जल्दी। तो गाइस फाइनली ये लाइट चलने लगी है। लगा दे यार, लगा दे। चलो छोड़ दो 2 मिनट। ये गई। ओ यार लगा दो यार। ये अभी इधर आग लग रही है। पैर नहीं मारना। लग जाएगी, आप खुद लग जाएगी।
ये कार से देखो इतनी मेहनत करके इस भाई ने आग लगा के नीचे डाली है और आग के काम देखें, आग जल ही नहीं रही। होता है ना ऐसे फिर। ये देखें ये कौन सा लगाना है मुझे बताओ। सिदान भाई के पास चलते हैं। सिदान भाई कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है भाई ठीक। अल्हम्दुलिल्लाह। यार जितने भी लोग इसको देख रहे हो इसको अल्लाह वासिस को अनफॉलो कर दो। सर आप लाइक करो, कुछ स्क्रैच मारो, क्या दिन उसने की क्या दिन एक लाइक करो, घंटे वाले पास वहाँ छोड़ो घंटी वाले बटन पे ग्लोप करो, ग्लोप। थैंक यू साजी, थैंक यू। होता नशा ये छोड़े था जीवन में टूटी होता नशा होता नशा ये छोड़े था जीवन में टूटी होता नशा ये छोड़े था जीवन तेरी शादी है मैं रोही नवासी ओ तेरी शादी है होता नशा ये छोड़े फांसी होता नशा ये छोड़े फांसी तेरी शादी है मैं रोही नवासी ओ तेरी शादी है मैं रोही नवासी होता नशा ये छोड़े फांसी होता नशा। तो जैसा कि आपको पता है कि हमने वहाँ से जब वो नीचे गिराई थी तब सही नहीं हुआ, तो अब देखें इसका फाइनल व्यू देख लें आप सब। तो ये सारे जो है ना अपनी वीडियोस में मसरूफ़ खड़े हैं और वहाँ पे जो तिक्के वाले भाई है ना वो तिक्का बना रहे हैं। तो फाइनली खाना हमारा आ गया, ये तिक्के आ गए और ये आ गया रायता और ये आ गई रोटी है। खाना शुरू करते हैं तो बाद में आपको दिखाऊंगा, क्योंकि अगर लोगों को बता दें तो खाना खत्म हो गया। फाइनली गाइस रात बहुत हो गई थी और रात को जब मैं आया था तब 12 बज रहे थे और ना मैं अपने घर पहुंचा था और अब तकरीबन दिन के 9 बज रहे हैं। अपने मैं व्लॉग को यहीं पे एंड करता हूं। आई होप कि आपको व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।